And اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العلي العظيم صلوات بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخاطئون
الله والذين آمنوا وما يخبؤون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون صدق الله العلي العظيم. दुरूद पढ़ी बाबा से बोलें सिलसिला मुहर्रम का जारी और सारी अल्हम्दुलिल्लाह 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 हमें मौका जो है मौला के बारगाह में ड्यूटी देने का एक अरसे के बाद जो है फिर से हासिल हुआ। खुदावंद ताला इसको जो है और हम जिस तरह पहले बगैर किसी हील हुज्जत के ये जब हॉल भरा होता था चकाचक भरा होता था एक कदम रखने की जगह नहीं होती थी, खुदावंद ताला फिर से वो दिन हमें दिखाए कि बाबा जो है इससे हम हमारा छुटकारा हो और इंशाल्लाह फिर से मौला का नाम वैसे ही लें। वैसे हमारा लेना क्या है, जितना हम जितना भी कर लें उतनी बड़ी उतनी ही बात है, हमें इस जिक्र की ज़रूरत है, नहीं तो सारी कायनात में कहाँ कहाँ मौला का जिक्र क्यों नहीं होता। तो बहरहाल आपकी खिदमत के हवाले कुछ अशार पेश करने जा रहा हूँ, आप समाज फरमाइए। बाबा दे बुलंद दुरूद पढ़ दीजिए। फिर भी दुरूद पढ़िए बाबा दे।
محمد وآل محمد. جناب میر انیس کے چار میں سے سماعت فرمائیے. جناب قبلہ اجازت. بالدا ہوں بالدا ہوں وہ آج مجھے آج ملا بالدا ہوں مجھے آج ملا ذلِ علم صاحب معراج ملا منبر پہ نشیں سر پلم کا سایہ منبر پہ نشیں سر پلم کا سایا اب چاہیے کیا تخت ملاتا آج ملا اب آپ ایک ادھر ادھر نہ دیکھیے, آپ میری طرف دیکھیے. یہاں پہ کوئی اور بیٹھا ہے نہیں بیٹھا ہے, ہمیں نہیں پرواہ. یہاں پہ دو بھی ہوں, ایک سنانے والا ایک سننے والا, وہی بہت ہے. اور جو مخلوق یہاں پر بیٹھی ہوئی جو ہمیں نظر نہیں آ رہی, اس کی تو کچھ تعداد ہی نہیں ہے. اور ویسے بات تو الگ, یہ بھی ایک الگ سے یہ بھی ہے کہ بس امیر بھائی ہوں خالی تو بس وہ بھی بہت ہیں. پوری ایک پورا مجمع ہے اپنے خود ہی ذات میں. تو بہرحال مولا امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے یہ اشرہ ہی مولا کی یاد میں ہر ایک چیز, کیونکہ ہر وہ جس کو کہا جاتا ہے کامن ڈینومینیٹر, جو مرکز ہے مدار
در حسین کا ہے ہے مدار خانہ معبود در حسین کا ہے مقام سجدہ جبریل در حسین کا ہے میرا وجود تو ایک سنگ آستا میرا وجود تو ایک سنگ آستا پکا جو میرے سینے میں دل ہے وہ گھر حسین کا ہے جو میرے سینے میں دل ہے وہ گھر حسین کا ہے اور کربلا کے حوالے سے سماعت فرمائیے جو اسرے تنگ میں ایک سجدہ نیاز کے ساتھ جو اسرے تنگ میں ایک سجدہ نیاز کے ساتھ زمین کو عرش بنا دے وہ سر حسین کا ہے زمین کو عرش بنا دے وہ سر حسین کا ہے دیکھیے سروں کی کے حوالے سے یہ مولا کا اعجاز ہزاروں سر ہے نماز جنہیں بچاتی ہے قبلہ توجہ چاہوں گا ہزاروں سر ہے نماز جنہیں بچاتی ہے نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے ہزاروں سر نماز جنہیں بچاتی ہے نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے سروں
की भीड़ में देखोगे सबसे आगे शहरों की भी अजीब बात है। ये अभी हुजूर बैठे हुए हैं, एक दफा एक ट्रैक पे ज़हन उनका चल पड़ता है, सर की बात हुई तो सरों के ऊपर जो है अशआर जो है उतर रहे हैं। सरों की भीड़ में देखोगे सबसे आगे झुका हुआ जो नहीं है वो सर हुसैन का है। क्या बात है, ये भी समाज सुनाइए। ये मौला ने एक सजदा कर दिया सर जमीन करबला पर, और उस सजदे का असर क्या है पूरी जमीन पर सिर्फ नहीं, इस पूरी कायनात पे क्या असर है मौला के सजदे का। उदास शाम शफक फूल गिर आए शबनों उदास शाम शफक फूल गिर आए शबनम खुदा का मुल्क है लेकिन असर हुसैन का है, खुदा का मुल्क है लेकिन असर हुसैन का है, दूर प्रदीप बाबा देव नंद। और ये भी समाज फरमाइए, यानी मौला का इस कायनात पर असर, ये जो शायर ने कलम बंद किया वो आपके सामने पेश किया, लेकिन जिसका जिसकी गैज़ो गज़ब का असर पूरी कायनात में आज तक है, उस हस्ती पे क्या असर है मौला का, ये समाज फरमाइए। है अब्बास कार आँखें सुर, ये कौन सा मौका है, ये वो मौका है जबकि किबला बता रहे थे, कल बयान फरमा रहे थे कि जब मौला को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इस चीज़ का खदशा था कि ये ना हो कि गाजी मौला कहीं ज़ोहर कैन की तरफदारी ना करें और ये सिलसिला जो है खैमों को हटाने का, उस वक्त जो है अगर मौला का हाथ जो है अगर नयाम से निकल आई तलवार तो फिर क्या होगा, तो इस हवाले से आप समाज फरमाइए। है हाथ कर्ज पर अब्बास कार आँखें सुर जरी के गैज पर कब्जा मगर हुसैन का है, इतनी भी तादाद आप लोगों की कम नहीं है कि इतनी मध्यम आवाज से पड़ जाए, माशाल्लाह बिल्कुल। मौला आपको सलामत रखे, मौला आपको सलामत रखे। देखिए मैं जाकिर तो हूँ नहीं, हम तो खुद बस मौला के लिए जो पढ़ देते हैं, ये तो पाकों का फजलो करम है कि मुझ जैसे को आप लोग सुन लेते हैं, और करम नवाजी है किबला की कि वो भी जो है हमें मौका दे देती है यहाँ पर पढ़ने का। तो लेकिन आप अपनी समातों को जो है बिल्कुल मेरी तरफ रखिए, मेरे अपनी दिलो जान, एक आदमी हो या 50 आदमी हो या 1000 आदमी हो, मुझे उससे कभी परवाह नहीं है कि ये सिर्फ मैंने पढ़ना यूँ है,
मुझे नहीं पता कल मैं ये फिर पढ़ पाऊंगा कि नहीं, मैं यहाँ पे होऊंगा नहीं होऊंगा, मर जाऊंगा कहाँ होऊंगा, मुझे भी नहीं पता। मौला आप लोगों को सलामत रखे, लेकिन मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तर सलावत। मिसा समाज फरमाइए, यजीद ये जो कहीं मुंह छुपाए बैठी है, मुंह छुपाए बैठी है, खुदा का खौफ नहीं उसको, डर हुसैन का है। आखिरी मिसल समाज सुनाई, ये कह के साथ कौशल ने मुझको जाम दिया, ये कह के साथ कौशल ने मुझको गुनाहगार है अख्तर मगर हुसैन का है। गुनाहगार है अख्तर मगर हुसैन का है। जनाब अख्तर सिद्दीकी साहब का कलाम आपकी समातों के हवाले किया भी, आप उनके लिए भी दुआ होइएगा और रहिएगा, और जिनके भी हम कभी जाकिरीन की जहाँ से हम नकल करते हैं या शौरा जिनका कलाम हम पढ़ते हैं, कई दफ़ा हमें नाम नहीं भी पता होता लेकिन उनको खुद ब खुद वो शामिल हो जाते हैं, आप हमेशा उनके लिए भी शामिल उनको रखें अपनी दुआओं में। और जो पढ़ रहा है इस वक्त मैं आपके सामने ड्यूटी देने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। बहरहाल ये एक सिलसिला है कि जो हमें जो पूरा करना होता फ़र्ज है हम पर, तो नाम पता हो ना हो दुरुस्त पड़ी बाबत अपन ये कि किबला तशरीफ़ फरमा हैं, अब आ गए हैं और बिल्कुल टाइम मजलिस का है। सलाम इंशाल्लाह फिर मैं कल पढ़ूंगा इंशाल्लाह, तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। दुरूद पढ़ जी बाबू, कोई अगर और मरकज़ है इस करबला का सिवाय इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, वो खुद बीबी पाक हैं। बीबी पाक के हवाले से चंद सलाम के अशआर, इस कौम के रोने को यही बात बड़ी, इस कौम के रोने को यही बात बड़ी है, जहरा भरे दरबार में, जहरा भरे दरबार
दरबार में हक मांग रही है। इस कौम की रोने को यही बात बड़ी है। उठ उठ के खा उड़ाती है जो रन में उठ उठ के खा उड़ाती है जो रन। शायद अली असगर को बहन ढूंढ रही है। शायद अली असगर को बहन ढूंढ रही है। बरछी अली अकबर तेरे सीने में गड़ी है। बरछी अली अकबर तेरे सीने में गड़ी है। पर चोट तो लैला के कलेजे पे पड़ी है। पर चोट तो लैला के कलेजे पे पड़ी है। तादेर तड़ा तेरा है ताजीम को लाश। ताजीम को लाश तादर तड़ा कलाश। ये कौन ज़ईफ़ा है ये कौन ज़ईफ़ा है जो मक्तल में खड़ी है। ये कौन ज़ईफ़ा है जो मक्तल में खड़ी है। इस कौम के रोने को यही बात बड़ी है। दुरूद बर मोहम्मद आलम।
الحق والدين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق الله العلي العظيم एक और बलंतर सलावत कुरान हकीम के सूरह मुबारक आल इमरान की इस आयत करीमा के ज़िम्न में मौजू बहस है राज़ कुदरत और हुसैन। मौजू बहुत बड़ा है, एक एतबार से ये मौजू दीनियाती है, इल्म कलाम से जुड़ा हुआ है, फ़िक़्हे अकबर से जुड़ा हुआ है, एक एतबार से ये मौजू इल्मे हिकमत और फ़लसफ़ा से जुड़ा हुआ है, एक एतबार से ये मज़मून इल्मे इरफान से जुड़ा हुआ है। और इस एतबार से मौजू की अहमियत और इसकी तहदारी और इसकी गीराई और गहराई आप हजरात के सामने रोशन है। मैंने कल तक की तमहीदी गुफ्तगु में अर्ज किया कि ये कायनात हिजाब अंदर हिजाब अंदर हिजाब हकायक की हामिल है। हर जर्रे सहरा के पीछे एक बड़ा आलम मानी छुपा हुआ है। वाकयन ये हैरत कदा है, यहाँ अक्ल इंसानी वो अक्ल जो जमानो मकान के जिंदान में जिंदानी है, जो असीर है, जो कैद है, महबूस है, उसके लिए बड़ी मुश्किलें हैं। मुश्किलें हैं मगर मायूस होने की कोई बात नहीं। इसलिए कि हमारे पास वो वसीले भी मौजूद हैं जो राज़हाय कुदरत से पर्दा उठा सकते हैं। अंबिया औसिया अंबिया मुरसलीन औलियाउल्लाह इबादुल्लाह सालिहीन बंदगान सालिहीन अपने अपने रुतबे में हर एक ये कुदरत रखता है, अल्लाह की दी हुई कुदरत कि वो राज़हाय कुदरत से पर्दा उठा सकता है। ज़ाहरी असबाब मादी असबाब और आम अक्ल इंसानी और मंतिक़े बशरी के तहत कद्दो काविश और कोशिश से अगर पर्दा हटाया जाए तो उसे इल्मी इनकशाफ कहते हैं, और अगर बग़ैर किसी ज़ाहरी वसीले के कोई अल्लाह सुबहानहु व तआला की दी हुई अपनी बातिनी क़ुव्वत और क़ुदरत से किसी राज से पर्दा हटा दे तो उसी को मुअज्जज़ा कहते हैं। मुअज्जज़ा
आम तौर पर जो किताबों में तारीख लिखी हुई है वो ये कि मौजज़ा किसी खारिकुल आदा को कहते हैं। खारिकुल आदा यानी उमूमन जो काम होता है, उमूमन जो कवानीन हमारे पेश नज़र हैं वो कवानीन टूट जाएं, कोई अनहोनी सी बात हो जाए, नामुमकिन सी कोई बात हो जाए, इसे मौजज़ा समझा जाता है। लेकिन आज से कोई 10-12 बरस पहले या शायद उससे भी ज़्यादा मैंने ये गुजारिश की थी कि मौजज़ा कवानीन कुदरत के तोड़ने का नाम नहीं है, पोशीदा कवानीन कुदरत के जाहिर करने का नाम है। तो जो डिफिनेशन मौजूद है किताबों में वो डिफिनेशन परफेक्ट नहीं है। ज़ाहिर है उन हजरात ने, उन उलमा, उन मुसन्निफीन ने अपने अपने दौर के मुताबिक और अपनी फ़िक्र के मुताबिक डिफिनेशन प्रपोज़ की है, लेकिन फ़िक्री कारवां जब आगे बढ़ेगा तो इस फ़कीर का ये मारूज़ा तस्लीम करेगा। अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात वो है, अलीम व हकीम, वो कोई चीज़ ऐसी बनाता ही नहीं जिसे तोड़ना पड़े। वो कोई शय ऐसी नहीं बनाता जिसे तोड़ना पड़े, वो ऐसे कवानीन नहीं बनाता कि कानून शिकनी करनी पड़े। हाँ, कवानीन भी तह दर तह हैं, छुपे हुए कवानीन का जाहिर हो जाना ये खुद एजाज है। तो ये तारीफ अपने जहनों में मलहूज रखिएगा। अफसोस की बात यह है, ये बातें मैं इसलिए भी मिंबर पे अर्ज़ करता हूँ कि जो हमारी नौजवान नस्ल है, हो सकता है कि हमारी उर्दू पूरी तरह न समझ रही हो, लेकिन मैं मजबूर हूँ और माजरत चाहता हूँ। जो फ़िक्र आपके सामने पेश कर रहा हूँ, ज़बान हमेशा फ़िक्र की ताबे होती है। जो सब्जेक्ट आप डील कर रहे हैं तो लैंग्वेज उसी सब्जेक्ट के मुताबिक होगी, वो तब्दील करना ज़रा मुश्किल होगा, थोड़ी सी कोशिश आपको करनी पड़ेगी। और आजकल तो इंटरनेट पर हर तरह की सहूलतें हैं, ज़बान सीखने की सहूलतें हैं। अगर आपको कुछ भी हमारी तकरीर से मज़मून का अंदाज़ा हो जाए, सब्जेक्ट का अंदाज़ा हो जाए, तो फिर आप उस सब्जेक्ट पर रिसर्च कर सकते हैं। अंग्रेज़ी में, अरबी में, फ़ारसी में बहुत मटेरियल मौजूद है, अगरचे वो काफ़ी नहीं है मगर आपकी फ़िक्र को आगे बढ़ाने के लिए काफ़ी है। असल कोशिश और मेहनत मेरी यही रहती है कि आपकी फ़िक्र ठहरी ना रहे, आपकी फ़िक्र रवा दवा रहे, आपकी फ़िक्र आगे बढ़ती रहे इखलास के साथ। बहुत से लोग सोचने पे पाबंदी लगा देते हैं, फ़िलोसफ़ी पढ़ने पे पाबंदी लगा देते हैं, दूसरे मज़ाहिब की किताबों को पढ़ने पे पाबंदी लगा देते हैं, और मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि ये गैर इस्लामी बातें हैं। पाबंदी लगाने से हल नहीं होगा, इखलास के साथ फ़िक्र को आज़ाद छोड़ दीजिए, इखलास के साथ फ़िक्र को आज़ाद छोड़ दीजिए, वो परवरदिगार फ़िक्र को ख़ुद सही समत अता करे। आपके लिए शर्त है इखलास, खुलूस के साथ, इखलास के साथ फ़िक्र को आज़ाद छोड़िए, मुतालआ कीजिए, सब कुछ पढ़ने की कोशिश कीजिए। ज़मीर, फितरत, फ़िक्र, इस सब के ऊपर फ़ातिर अस्समावात वल अर्ज़ की हुक्मरानी है। इस फितरत पर बिलाखर हुक्मरानी है, फ़ातिर अस्समावात वल अर्ज़। फ़ातिर यानी फितरत बनाने वाला, जिसने फितरत ढाली है, जिसने इंसान को अक़ल दी है,
जिसने जहन को विजदान की सलाहियत दी है, वो सिर्फ आपके अंदर इखलास देखना चाहता है। अगर खुलूस है, लिल्लहियत है, अल्लाह का खौफ है, अगर खुद गुमराह हो जाने का इरादा नहीं है, अगर तबीयत में बगावत नहीं है, अगर आपकी तबीयत में सरकशी नहीं है, इखलास है, तो फिर यकीनन परवरदिगार आपको हिदायत फरमाएगा। इल्म हासिल करने से खौफ करना और ये समझना कि हम गुमराह हो जाएंगे, खुदा से बदजनी है, खुदा हादी है, खुदा हादी है, खुदा आलिम है, अलीम है, कादिर है, कदीर है, ये मुमकिन नहीं है कि वो अपने बंदों को गुमराह होने के लिए छोड़ दे। वो छोड़ता उसे है जो खुद गुमराह होना चाहे, इसलिए कि उसकी आजमत किसी पे जबर की कायल नहीं है, उसकी आजमत, उसकी बुलंदी जबर को कबूल नहीं कर सकती। अब एक छोटे से जुमले में बड़ा सा दर्स है। कल मोहब्बत की बात आ गई थी ना, मैंने अर्ज किया था कि कलीदे फतेह बाबे इल्म क्या है? मोहब्बत है, मवद्दत है, विला है। कलीदे फतेह बाबे इल्म क्या है? मोहब्बत है, मवद्दत है, विला है। अब दो मिसरे इजाफा करके आज कता पूरा कर दूं के गरज क्या है हुसूल आगही से? गरज क्या है हुसूल आगही से? हकीकत की तलब, हक की रजा है। हकीकत की तलब, हक की रजा है। अगर इल्म हासिल करने का मकसद हक की रजा हो, तो फिर मुमकिन नहीं है कि आपका मुतालआ सही समझ में आगे ना बढ़े और आपका मुतालआ, आपकी स्टडी सही रिजल्ट और सही नतीजा आपको ना दे। एक सलावत पढ़ दीजिए मुहम्मद। बहरहाल ये गुजारिश की थी। और ये कलीद है, लफ्ज़ कलीद समझते हैं की कुंजी, इल्म का दरवाज़ा खोलने की कुंजी क्या है? मोहब्बत। किससे मोहब्बत? किससे मोहब्बत? हुस्न से, खैर से, हक से, सच्चाई से मोहब्बत। कलीदे फतेह बाबे इल्म है, तो फिर आपको एक बात, अब वो बात तो बहुत बुलंद है लेकिन अपनी इंसानी सतह पर आपस में अख्तिलाफात होते हैं, लड़ाई होते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं, झगड़े होते हैं, और सब कहते हैं भाई हमें, हम तो जो अब गिला शिकवा रखते हैं मोहब्बत की बिना पर रखते हैं। और ये बड़ी हद तक सही बात भी है, जो आपसे कोई ताल्लुक़ नहीं रखता आप उससे किस लिए झगड़ा करेंगे? जो आपसे कोई ताल्लुक़ नहीं रखता उससे आपको क्या पुरख्वाश? पुरख्वाश होती ही वही है कि हमें आपसे मोहब्बत है, मोहब्बत के नतीजे में जो तवक्को है वो तवक्को पूरी नहीं हो रही है तो शिकवा पैदा होगा। वाज़ह है? तो तमाम शिकवों की जड़ मोहब्बत है। अब किसी का दिल चाहे तो नऊज़ु बिल्लाह कह ले कि इसका मतलब तमाम दुनिया में फसाद की जड़ मोहब्बत है, लेकिन मोहब्बत है खैर की बुनियाद, मोहब्बत है कलीदे फतेह बाबे इल्म।
अब यहां पर एक बात अर्ज करें, जो लोग उलुल अज़्म होते हैं, उलुल अज़्म दिल बड़ा है, सोच बड़ी है, तबीयत बुलंद है, वो किसी को किसी पे जबर नहीं करते हैं कि खुद से मोहब्बत करवाएं। नारे हैदरी, नारे हैदरी, मोहब्बत जबर की राह नहीं। भाई इस जुमले को अपनी जिंदगी में बरतिएगा, रोजमर्रा की जिंदगी में। ये अखलाक इलाहिया से ताल्लुक रखती है, ये अखलाक मासूमीन से ताल्लुक रखती है। कोई आपसे नहीं मोहब्बत करता, आपको उससे मोहब्बत महसूस होती है दिल में, और ये महसूस होता है कि वो आपसे मोहब्बत नहीं करता, तो फिर आप उससे गिला शिकवा ना करें। गिला शिकवा तब पैदा होगा जब वो अहद मोहब्बत का इकरार करे, फिर आपको हक होगा उससे गिला करने या शिकवा करने का। तुमने मोहब्बत का अहद किया, इस अहद का तकाजा ये था, ये तकाजा पूरा नहीं किया, फिर आपके शिकवे की भी कदरदानी होगी, गिले की भी कदरदानी होगी और उसकी तलाफी की कोशिश होगी। लेकिन अगर किसी ने आपसे अहद वफा नहीं बांधा, आपको मोहब्बत महसूस होती है, तो आप अपने दिल पे काबू रखें, समझ जाएं कि जहां आप नूर मोहब्बत की तजल्ली करना चाहते हैं वहां काबिलियत नहीं है, वो आईना धुंधला है, शफाफ नहीं है। वो आईना धुंधला है, वहां गुबार है। और फिर क्या होता है, फिर उसका इलाज क्या है, इसी को कहते हैं रियाजत नफ्स, खामोशी, खामोशी। अज़ीज़ाने गिरामी, ये जुमला देखिए, ये सब अखलाकियात हैं, ज़हन में बात आ रही, ये सब असरार कुदरत से मुतालिक बातें हैं। उमूमन घरों में जो झगड़े होते हैं उसका, उसमें फतहमंद कौन होता है, जो अपनी हार मान ले वो पाते हैं। मियाँ बीवी के झगड़ों में, बाप बेटे के झगड़े में, वालिदैन और औलाद का झगड़ा हो, तो आस्तीन उलट के खुद को फातेह मनवाने में शिकस्त होती है, शिकस्त मान लेने में फतह होती है। इसे गिरह में बांध लीजिए, फिर देखिए घर का माहौल कैसा होता है। एक सलावत पढ़ दीजिए, एक और बलंतर सलावत, हाँ ये ज़रूर है कि हर दवा हर बीमारी में और हर वक्त नहीं इस्तेमाल होती, ये एक अलग बात है। बहरहाल अब बात को मैं आगे बढ़ाऊँ, ये सब इशारे भी इसलिए ज़रूरत होते हैं कि हमारे मुआशरे में मसाइल होते हैं, और इससे ज़्यादा वजाहत के साथ इन मसाइल पर गुफ्तगू करना मेरे मिजाज और इस मिंबर के तकाजे के ख़िलाफ़ है। तो इसलिए बस एक कुल्ली बात कहकर अर्ज आगे बढ़ जाता हूँ, एक बुलंदर सलावत पढ़ दें। मोहब्बत यकीनन कलीद बाब इल्म है, और जबरन मोहब्बत नाफिज नहीं की जाती, इसीलिए हक सुबहानहु व तआला ने भी अपने पैगंबर की ज़बान से कहलवा दिया, قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, कह दीजिए कि हम अपने अजर रिसालत के तौर पर तुमसे कुछ तलब नहीं करते मगर
मवद्दत, मेरे अहले बैत से मोहब्बत मवद्दत, और उसके बाद आज़ाद छोड़ दिया। अब जो मोहब्बत करे अहले बैत से उसका मर्तबा कुछ और है, और जो नहीं करना चाहता उस पर रसूल या खुदा या अहले बैत रसूल की तरफ से कोई जबर नहीं है, कोई जबर नहीं। तो ये कानून कयामत तक जारी और सारी रहेगा। मकतबे गदीर के दरवाजे खुले हुए हैं, मदरसे करबला के दरवाजे खुले हुए हैं, हिदायत के रास्ते रोशन हैं। जिसका जब और जहां जी चाहे हक का दामन थाम ले, जब और जहां जी चाहे हक का दामन थाम ले। लेकिन अगर वो खुद गुमराह रहना चाहता है, खुद उसकी तबीयत में सरकशी है, तो फिर परवरदिगार जबर नहीं फरमाता। इसलिए याद रखिए, निजाम दीन में जबर नहीं है। ये कोई मामूली उसूल नहीं है जो कहा गया ला इकराहा फिल दीन। आ गई है जबान पे बात तो अर्ज करता है तुम्हें, एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद। ला इकराहा फिल दीन यानी दीन में कोई इकराह नहीं है। इकराह यानी किसी को किसी काम पर मजबूर करना उसकी ख्वाहिश के बरखिलाफ, उसकी अपनी ख्वाहिश के मैलान तबा के बरखिलाफ। किसी का दिल नहीं चाह रहा है और आप उसको मजबूर कर रहे हैं। ये जो स्टेटमेंट है कुरान मजीद का ला इकराहा फिल दीन, इसकी दो तरह से तशरीह की जा सकती है। एक ये कि इसको अखबार माना जाए, यानी अल्लाह सुबहान व ताला किसी हकीकत की खबर दे रहा है, और एक ये कि ये इंशा है, यानी एक हुक्म तासीस फरमा रहा है। अखबार यानी वो खबर दे रहा है कि असलन दीन में जबर है ही नहीं, यानी क्या। और इसका पस मंजर ये बताया जाता है बाज़ रिवायात में कि एक अंसारी अपने किसी हबशी गुलाम को मजबूर कर रहा था इस्लाम कबूल करने पर, और उसका नाम भी सबीह बताया जाता है। इस्लाम कबूल करने पर जबर कर रहा था। सुने ये वो लोग जो कहते हैं इस्लाम बज़ोर शमशीर फैला है। अहदे पैगंबर है, नुज़ूल कुरान का सिलसिला जारी है। एक अंसारी अपने गुलाम को मजबूर कर रहा है कि तू इस्लाम कबूल कर ले। वही आती है ला इकराहा फिल दीन, दीन में जबर नहीं है। और हमारे कैसी लतीफ रिवायत, कैसी लतीफ रिवायत। एक और रिवायत नकल की जाती है कि दो अशखास मुसलमान थे और वो क्रिश्चियन प्रीचर्स उनके हल्के में आ गए और नतीजतन उन्होंने नसरानियत कबूल कर ली और मदीने से और हिजाज से वो शाम चले गए। शिकायत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर तक शिकायत आई तो हुजूर ने भी सुना और उसके बाद फरमाया कि अच्छा ठहरो, मैं अपनी तरफ से तो कुछ कह नहीं सकता, जो अल्लाह की तरफ से हुक्म आएगा वो सुना दूंगा। अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से हुक्म आया ला इकराहा फिल दीन, दीन में जबर नहीं है। अच्छा, रिवायतें नहीं सुनी थी ना, ये सुनिए और याद रखिए और उनको बताइए जो कहते हैं कि दीन जो है वो बज़ोर शमशीर फैला, जबर के साथ फैलाया गया दीन। दीन को इस्लाम ने जबर के सहारे से नहीं बढ़ाया है, जराइम को कुदरत के जरिए से रोका है। फर्क है दोनों। दीन को
بزور شمشیر نہیں پھیلایا جرم کو ظلم کو سرکشی کو روکا ہے بزور شمشیر. یعنی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی ذوالفقار سے کسی سے یہ نہیں کہا کہ یہ کلمہ پڑھو ورنہ تمہاری گردن اڑا دیں. جو لوگ ظلم کر رہے تھے ان لوگوں پر جو اپنے اختیار سے مسلمان ہو گئے تھے ان کو ان کے ظلم سے روکنے کے لیے تلواریں چلی ہیں, جہاد کی تلوار. بہرحال یہ تفصیلی موضوع ہے اور درمیان میں آ گیا ہے استطرادن بر سبیل تذکرہ, اصل موضوع سے براہ راست اگرچہ جڑا ہوا نہیں ہے لیکن صرف ایک فقرے کی بنا پہ ذہن اس طرف ملتفت ہو گیا, اور وہ فقرہ یہ تھا کہ جو بلند ہوتا ہے وہ جبر سے کام نہیں لیتا. زبردستی کرنا, جبر کرنا حقیر بات ہے. جو عظیم ہوتا ہے, علی ہوتا ہے, حکیم ہوتا ہے, بلند ہوتا ہے, وہ جبر سے کام نہیں لیتا. اصلا جبر کرنا شایان شان قادر و قدیر نہیں. حق سبحانہ و تعالی نے تمام راہیں روشن کر دی, قد تبین الرشد من الغی, اور اس کے بعد انسان کو چراغ عقل بھی عطا فرمایا. اب عقل کی روشنی میں اچھائیوں اور برائیوں کو سمجھیں اور آگے بڑھیں عملی زندگی میں بھی, اور حق اور باطل کو پہچانیں علمی و فکری منازل میں بھی. یہ جو موضوع ہے اس کی طرف پلٹاؤں صلب موضوع کی طرف, کہ اس موضوع میں معجزے کی حقیقت اور معجز نما کو پہچاننا بھی ضروری ہے. کیوں ضروری ہے؟ جو لوگ اپنی جد و جہد سے علمی انکشاف کرتے ہیں, ڈسکوریز کرتے ہیں, انوینشنز کرتے ہیں, ساری دنیا جانتی ہے کہ ایک انسان نے پڑھا لکھا, لیبوریٹری میں گیا اور اس نے ریسرچ کی, تجربے کیے, ایکسپیریمنٹس کیے, اس کے بعد ایک چیز منکشف کی, تو اس کی صلاحیت پر کسی کو شک نہیں ہوتا. اس کے رزلٹ سے 100% آپ کو اتفاق ہو یا نہ ہو, لیکن جب تک آپ اتنی ہی ریسرچ کر کے خود اس تک نہ پہنچ جائیں اس وقت تک آپ کو یہ حق بھی نہیں ہوتا کہ آپ اس کی ریسرچ کو یوں ہی زبانی جمع خرچ کر کے ریفیوٹ کریں, ریجیکٹ کریں, رد کر دیں. لیکن اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جس نے ظاہری طور پر ریسرچ نہیں کی, تجربہ گاہ میں قدم بھی نہیں رکھا, لیب میں نہیں گیا, ظاہری طور پر کسی مکتب میں بھی نہیں گیا, کسی مدرسے میں بھی نہیں گیا, کسی استاد کے سامنے اس نے زانو ادب طے نہیں کیا, کوئی مشق نہیں کی, کوئی ممارست نہیں کی, کوئی ایکسرسائز نہیں کی, کوئی ایکسپیریمنٹ نہیں کیا, اور وہ حقائق کا انکشاف کر رہا ہے, تو اس کی حیثیت منفرد و مسلم ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اور ہمارے یہاں یہ اشخاص وہ اشخاص ہوں گے جن پر انسان اپنی ہدایت اور رہبری کے لیے اعتماد کر سکتا ہے. اسی بیان کو دوسرے لفظوں میں یوں بیان کیا جاتا ہے کہ دراصل معجزہ ضروری ہے, ضرورت ہے ادیان کی جو حضرات معجزے کا انکار کرتے ہیں, اور بعض علماء اسلام معجزے کا انکار کرتے ہیں, مسلم علماء معجزے کا انکار کرتے ہیں. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد علیہ وسلم. ایک اور بلند تر صلوات. دوسرے مذاہب میں بھی ایسا ہے, بعض کرسچن اور بعض جو اسکالرز
प्रोफेसर्स यूनिवर्सिटी में रिसर्च करने वाले, उन्होंने किताबें लिखी कि ये मुअज्जज़ात का तसव्वुर मुहम्मल है और इस्लाम की तारीख में तो बतौर ख़ास वो कहते हैं कोई एक भी मुअज्जज़ा हुआ ही नहीं। जो किताबों में मुअज्जज़े लिखे हुए हैं, रिवायतों में, ये सब मनगढ़ंत कहानियाँ हैं। बाकायदा इसका ज़ोर शोर से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है आजकल बतौर ख़ास। और अफसोस ये है, और अगर ऐसा ना होता तो मैं इसे मौजू भी ना बनाता गुफ्तगू का। बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों के नाम और उसमें पढ़ाने वाले प्रोफेसर्स, उनका नाम जब जुड़ जाता है तो ये जो नौजवान नस्ल है ये बहुत जल्दी मरऊब हो जाती है। अरे फलां प्रोफेसर हवा खान ने ये बात कही, तो फिर यकीनन वजन रखती होगी। अब मैं कैसे समझाऊं भाई, फलां साहब ने कही है, बहुत बड़े रिसर्चर हैं, बहुत बड़े थिंकर हैं, बहुत बड़े, बहुत मशहूर हैं। एक तो बड़ा होना और मशहूर होना, मीडिया के ज़रिए से बड़ा होना और मीडिया के ज़रिए से मशहूर होना, जवानान अज़ीज़ याद रखिए, इसकी कोई कीमत नहीं, कोई कीमत। मीडिया किसी को बड़ा कहे तो हज़ार बार सोचिए कि वो बड़ा है कि नहीं। वो मैं आम बात कर रहा हूँ अभी, साइंस की फील्ड में। अरे बाज़ डिस्कवरीज और बाज़ थ्योरीज और बाज़ हाइपोथेसिस ऐसे आते हैं जो टोटली, जिनके ऊपर बस साइंस साइंटिफिक फ्रॉड की बात होती है। वो ये इस वक्त जिस दुनिया में हम जी रहे हैं, हम लोग 50% से ज़्यादा साइंटिफिक फ्रॉड्स के एज में सांस ले रहे हैं। साइंस बिरादरी बुरा मान जाए तो अपने घर ना बैठे, आए मुझसे लड़े, मैं साबित करूँगा, सबूत पर आम करूँगा। यूं ही इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ, जुर्म का ऐलान कर रहा हूँ। इस वक्त पूरी दुनिया में, साइंस की दुनिया में बहुत फ्रॉड हो रहे हैं और वो फ्रॉड एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कोई मनचला शहजादा या वज़ीरज़ादा या अमीरज़ादा या कबीरज़ादा वो एक प्रोजेक्ट सोचता है कि हमें किस तरह ओवरनाइट जो है वो बहुत बड़ा आदमी बन जाना है, कैसे हमारे पास पैसे आ जाए। और उसके बाद वो सोच लेता है कि हमारे बाबा तो वज़ीर हैं, हमारे बाबा तो अमीर हैं, कबीर हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रेसिडेंट हैं, या बहरहाल एक हैसियत है किसी भी एतबार से। चलो मैं एक प्रोजेक्ट बनाता हूँ। और वो प्रोजेक्ट बना के गवर्नमेंट में पेश किया गया कि साहब ये बड़ा मुफीद प्रोजेक्ट है इंसानियत के लिए, हम बहुत काम करेंगे और इसलिए हमें इतनी गवर्नमेंट से फंडिंग चाहिए। ठीक है, अब वो फंडिंग हो गई और उसके बाद जनाब वाला हुआ कुछ नहीं, खेल कूद होता रहा। कुछ दिनों के बाद एक मुहम्मल सा एक पेपर तैयार किया गया और नशर करा दिया गया और मीडिया को थोड़ा सा पैसा उसी में से बचा के दे दिया गया, मशहूर कर दो कि हमने ये रिजल्ट हासिल किया। ये को बहुत, ये मैंने मिसाल दी, आप तशरीफ़ फरमाएं, मेरा ख्याल है कि दसियों नहीं सैकड़ों वाक़े आप तस्दीक करेंगे साइंस की दुनिया से आपका ताल्लुक। तो ये सब हो रहा है। हम लोग इस वक्त इल्म की रोशनी ज़रूर है मगर धुंधलका भी कम नहीं है। तो साइंटिफिक फ्रॉड बहुत हो रहे हैं, बहुत, हर हर मैदान में, चाहे वो मेडिकल साइंस हो या स्पेस से मुतालिक, जो आप रोज़ाना नई नई बातें सुनते रहते हैं। मैं साइंस दुश्मन नहीं हूँ, मैं साइंस दुश्मन का दुश्मन हूँ, याद रहे, साइंस दुश्मन नहीं हूँ। ज़िंदगी के एक ख़ास अरसे में ख़ुद बहुत ही संजीदा साइंस का स्टूडेंट रहा हूँ, तो मैं साइंस दुश्मन नहीं हूँ। कुरान ने हमें साइंस की दुश्मनी नहीं सिखाई, हमारे पैगंबर इस्लाम ने साइंस की दुश्मनी नहीं सिखाई। हमारे पैगंबर ने और हमारे कुरान ने जितना इल्म हासिल करने पे ज़ोर दिया है, शायद ही किसी ने ज़ोर दिया हो। ख़ुद को शहर इल्म कहा, अपने वसी को बाब शहर इल्म कहा और इल्म हासिल करने पे ताकीद की कहा, तलबुल इल्म फ़रीदतुन अला कुल मुस्लिम, इल्म हासिल करना फ़र्ज है हर मुसलमान मर्द और औरत पर। तो ये याद रहे कि इल्म, साइंस
study, research, इसका इस्लाम मुखालिफ नहीं है. न सिर्फ ये कि मुखालिफ नहीं है बल्कि ये एक सच्चाई है कि जब तक मुसलमान जी जान से इल्म हासिल करते रहे, रिसर्च करते रहे, उस वक्त तक तरक्की करते रहे. जब से मुसलमानों ने इल्मी रिसर्च छोड़ी है तभी से जवाल शुरू हुआ है. जब से मुसलमानों में ये सहल पसंदी पैदा हो गई कि हमें किस बात की ज़रूरत है, हम क्यों पसीना बहाएं, हम क्यों मेहनत करें, हम क्यों पढ़े लिखें, अरे हमारे कदमों के नीचे तो जन्नत की नहरें बह रही हैं, पेट्रोल बह रहा है, हम पेट्रोल बेचेंगे, पैसे की कमी नहीं है, हम अमेरिकन्स को, यूरोपियंस को, हम दुनिया जापानीज को, चाइनीज़ को हम लाएंगे, वो हमारे लिए काम करेंगे, हम ऐश करेंगे. ये है सहल पसंदी. इसने मुसलमानों को गर्क कर दिया. कुरान ने और पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस कदर ताकीद फरमाई थी तलब इल्म की और जिद्द व जहद की, कुद कद्द व काविश की, मेहनत की. यहाँ पे ठहर के वक्त गुजरता जा रहा है, ठहर के मैं एक पैगाम आपको सुनाऊँ किसका, जिसके नाम पे ये मदरसा है. आका अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहि सलाम. आका ने फरमाया है, आपके मशहूर कलिमात हैं, फरमाया है कि नाफिसु फिल मकारिम वसारिउ फिल मगानिम. देखो तुम मकारिम अखलाक, बुलंद अकदार, बुलंद अखलाक हासिल करने के लिए एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो. यहाँ मुनाफिसत, मुनाफिसत यानी एक से दूसरा सबकत ले जाने की कोशिश करें, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करें. किस काम में? अकदार के मामले, मकारिम में अखलाक, इल्म हासिल करने में, सखावत में, शजाअत में, सब्र में, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करें. वसारिउ इलल मगानिम, और ये इंसानी अकदार और नेकियों के नतीजे में जो इनाम मिलने वाला है उसे हासिल करने में आगे बढ़ो, एक दूसरे पे सबकत ले जाओ. और उसके बाद फरमाया कि देखो जब तक कोई नेकी कर न लो अपने हिसाब में शुमार ना करो. जब तक कोई नेकी कर न लो अपने हिसाब में शुमार ना करो. ये एक जहनी कैफियत होती है जिसमें बड़े बड़े डूब जाते हैं. कोई मंसूबा सोचा अभी किया नहीं, सोचा चूंकि तो समझ लिया कि हमने कर लिया, और ख़ुद को उस फहरिस्त में जो नेकी की नहीं उसकी सताइश, उसकी दाद तलबी, उसकी तहसीन, मेरी तारीफ़ कीजिए. क्यों? इसलिए कि मैंने ये कारनामा अंजाम दिया. हालांकि अभी अंजाम दिया नहीं, अंजाम देने का ख्याल पैदा हुआ या मंसूबा बनाया है. तो जब तक कोई नेकी कर न लो उसको अपने हिसाब में शुमार न करो. और देखो काहली से मजम्मतें न कमाओ. ये जुमले मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, काहली और कसल मंदी से मजम्मत न कमाओ बल्कि अमल करके नेक नामी हासिल करो. ये सब हैं हमारे माशरे में कमजोरियां हैं कि इंसान अच्छी बात सोचता है. अभी सोची ही है ना हमने बात, किया तो नहीं. जब तक करेंगे नहीं उस वक्त तक आप उसको हिसाब में ना लाएं. यार जुमले हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये रहनुमाई, ये हिदायत सरकार सैयद शुहदा अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम की.
जब से मिल्लत इस्लामिया ने सहल पसंदी अख्तियार कर ली, सहूलत पसंदी, सहल पसंदी, सहल अंगारी के पेट्रोल बेचेंगे और दूसरों से खिदमत लेंगे, दूसरों से काम लेंगे, हम ऐश करेंगे, ये इशरत पसंदी, ये ऐश कोशी, ये जवाल का सबब है, यह राज। इल्म हासिल करें, रिसर्च करें, अपने बच्चों को, कितना ही पैसा हो, दौलत हो आपके पास, कारून का खजाना तह दर तह आपने ज़मीन में दफन कर रखा हो, फिर भी अपने बच्चों को सख्त कोशी मेहनत की आदत डाल, नौकरों से काम न लो, खुद करो काम, नौकरों के पसीने न बहाओ, अपने पसीने बहाओ, अगर बढ़ाई चाहिए, अगर मुस्तकबिल रोशन करना है, खुद इल्म हासिल करो। ये तालीमात कुरानी, ये तालीमात मुहम्मद व आले मुहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। बहरहाल शाख दर शाख बात आगे बढ़ी है, लेकिन क्या अर्ज करूँ, जो हम अपनी मिल्लत का हाल देख रहे हैं, हशर देख रहे हैं, हशर से पहले जो हशर हो रहा है उसका कर्ब मजबूर करता है कि कोई भी मौजू हो लेकिन इन अमली और प्रैक्टिकल और मुब्तला बह मसाइल की तरफ भी तवज्जो दी जाए। बहरहाल तो इल्म हासिल करें और साइंसी इल्म हासिल करें। ये जुमला भी अपना दोहरा दूँ अब आपके सामने, खुदा की कसम खा के कह रहा हूँ, मिंबर हुसैन पर कह रहा हूँ, और क़ुरान की कसम खा के कह रहा हूँ, क़ुरान मजीद में फ़िक्ही रिसर्च की जितनी ताकीद की गई है, ताकीद है, शरीयत का इल्म हासिल करो, तफक्कुह दीनी हासिल करो, दीनी मजहबी समझ बूझ पैदा करो, वो विजन वो विजडम पैदा करो, ताकीद है, मगर इस ताकीद की 100 गुना ज़्यादा ताकीद इस पर है कि इस चाँद पर तहकीक़ करो, इस सूरज पर तहकीक़ करो, इस ज़मीन पर तहकीक़ करो, इस स्पेस पर तहकीक़ करो, समंदरों की गहराइयों में उतरो, ज़मीन की गहराइयों में जाओ, फ़ज़ा की बुलंदियों पर जाओ। ये जो कस्में खाई गई हैं किस लिए खाई गई हैं? जब कोई किसी बात की कसम खाता है तो जिस चीज़ की कसम खाता है उसकी तरफ पूरी तवज्जो मबजूल हो जाती है, और अगर कसम खाने वाला भी खुदा है। ये सब कसमें खाई गई ताकि पूरी बयानी कुव्वत के साथ ज़हनों विजदान बशरी को मुतहर्रिक करके उसको इस जद्दोजहद पर लगा दिया जाए कि वह असरार कायनात और राज कुदरत का इंकशाफ करे। वो जो हदीस है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, के वक्त ख़त्म हो गया, आज सेहत बहुत मेरी कमज़ोर थी और इसलिए धीरे धीरे मतालिब अर्ज कर रहा हूँ, और मिंबर पे आके जब तबीयत इस काबिल होती है कि कुछ अर्ज करूँ तो वक्त ख़त्म हो जाता है। एक सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद, एक और बुलंद सलावात तो ये याद रखें कि हुजूर अलैहिस्सलाम रशी फरमा थे, आपने फरमाया कि ये सलमान फारसी जो हैं इन्हें पहचान लो, इनकी कौम अगर इल्म की दौलत सुरैया में भी होगी तो इनकी कौम जाके वहाँ से भी ले आएगी। यानी अगर आसमान की बुलंदियों पर भी होगी इल्म की दौलत तो इनकी कौम ले आएगी। ये हुजूर ने कब फरमाया था? अब वक्त नहीं है बिल्कुल, ये कुरान मजीद की एक आयत की शान नज़ुल के ज़िम्मे में है। ये कौन सा इल्म था? फ़िक्ह, शरीयत, हलाल और हराम का इल्म,
तहारत वजू और गुस्ल का इल्म, नमाज रोजे से मुतालिक इल्म, वो तो हुजूर खुद लेके आ गए थे। वो अहकाम खुदावंदी शरीयत का मजमुआ तो हुजूर खुद लेके आ गए थे कुरान मजीद में आयात की शक्ल में और अपनी सीरत की शक्ल में। अब जो सुरैया में इल्म है ये इशारा किस बात की तरफ है? राज कुदरत, राज हाय कुदरत, असरार कायनात, साइंस का इल्म। ये अगर आसमान की बुलंदियों में भी होगा तो इसकी कौम ले आएगी। मजीद वजाहत कर दूँ, फुकहा उलमा तो यकीनन इस हकीकत से वाकिफ़ हैं, वो हरगिज़ मेरे कलाम की तरदीद नहीं करेंगे, लेकिन जो बेचारे शरीयत न जानकर शरीयत के मुबल्लिग बन जाते हैं वो शायद एतराज़ करना शुरू कर दें। तो मैं फिर अर्ज़ कर दूँ मज़ीद कि हुक्म खुदावंदी हासिल करने के लिए किसी को ये नहीं कहा गया कि तुम फ़ज़ा में परवाज़ करो ताकि हुक्म हासिल हो जाए। हुक्म खुदावंदी तो ख़ुद उसने अपने नबी को भेजा कि जाके मेरा हुक्म सुना दो इन्हें। ये असरार कायनात और राज़हाय कुदरत ही हैं जिनके कश्फ के लिए इंसानों को इल्म हासिल करने की तरगीब दी गई क़ुरान मजीद की आयतों में भी और अहादीथ शरीफा में भी। और फिर कहा गया कि इनकी कौम वो है कि अगर आसमानों में भी इल्म पोशीदा होगा तो ये ले आएंगे। इसके मानी है कि ये सिर्फ हलाल और हराम और शरीयत का इल्म नहीं, ये इल्म साइंस का इल्म है। ये इल्म जो है वो राज़हाय कुदरत से मुतालिक है। और खुदा का शुक्र है कि हम उस अहद में जी रहे हैं जब रसूलुल्लाह की ये पेशीन गोई सामने नजर आ रही है कि वहाँ के जवान फुकहाए आदिल की सरपरस्ती में आसमानों की तरफ परवाज कर रहे हैं और राज़हाय कुदरत को इस तरह मुनकशिफ कर रहे हैं कि जिस कुव्वत के नतीजे में दुश्मन पसपा होता चला जा रहा है। ज़ाहिर है कि सब जानते हैं मेरा पासपोर्ट इंडियन है और मेरा कोई ताल्लुक वैसे ईरान से नहीं है। ईरान से मेरा सियासी ताल्लुक नहीं है, ईरान से मेरा इस्लामी रिश्ता है। इस्लाम से मेरा ईमानी ताल्लुक है। और जब ईरान की कामयाबियां देखता हूं तो खुश होता हूं और मज़ीद ईरान मज़ीद कामयाबियों के लिए दुआ करता हूँ। और इसलिए कि जब मैं ये देख रहा हूँ कि दूसरे मुल्कों ने जो नूर इस्लाम से मुनव्वर नहीं थे जब साइंसी क़ुव्वत हासिल की तो उन्होंने इंसानों के लिए तबाहकुन हथियार बनाए। और ये मुल्क वो है कि जहाँ के सरबराह ऐलान कर रहे हैं कि तबाहकुन हथियार बनाना हमारी दीनी हमारे दीन में मना है, हम हरगिज़ ऐसा कोई काम नहीं करेंगे कि जिसमें इंसानी हलाकतें हों। हम तो इंसानी फलाह और बहबूद के लिए तहकीक कर रहे हैं। लेकिन मुश्किल ये होती है कि सच्चे को सच्चा ही सच्चा समझता है, झूठे कभी किसी सच्चे को सच्चा नहीं समझता। सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले। अब देखिए, अब तो बड़ी सलीस बातें कर रहा हूँ ना, आज लोगों को ज़बान की भी शिकायत नहीं होगी कि अल्फाज समझ में नहीं आ रहे हैं। बहुत सलीस सादा सामने की बात है। याद रखिए, सच्चे को सच्चा ही सच्चा समझता है, वरना जो झूठा है वो सच्चे को कभी सच्चा नहीं समझता। जो झूठा है वो सच्चे को सच्चा जानता है मगर एतराफ़ नहीं करता, मानता नहीं। तुम्हारे मुख्तलिफ बातें आती चली गईं और गुफ्तगु आगे बढ़ती रही और वक्त गुजरता रहा। वक्त तो आज का मुकम्मल हो चुका है, लेकिन ये बात रही जाती है कि जब इंसान कद्दो काविश करता है और
कश्फ करता है, ईजाद करता है, इन्वेंट करता है, डिस्कवर करता है, तो उस पर सारी दुनिया गवाह होती है। लेकिन एक ऐसा शख्स जिसने ज़ाहरी वसाइल से यह सब ना किया हो, जब वो इंकशाफ करता है किसी हकीकत का, तो उसी को मुअज्जज़ा कहते हैं। और ये मुअज्जज़ा कौली भी हो सकता है और फ़ेली भी हो सकता है, वो मुअज्जज़े की अकसाम हैं। और ये मुअज्जज़ा ज़रूरत है, इसका इनकार नहीं किया जा सकता। हर दीन, हर आसमानी दीन की ज़रूरत है मुअज्जज़ा। और क़ुरान मजीद में हरगिज़ ये गलत फहमी फैलाई जा रही है कि क़ुरान मजीद की आयतों में कहा गया है कि हमने कोई मुअज्जज़ा रसूल को नहीं दिया। क़ुरान मजीद में तो न जाने कितने मुअज्जज़ात नक़ल किए हैं खुद खुदावंद क़ुद्दूस ने अपने नबियों को, जो मुअज्जज़े दिए हैं। और इस नबी को जो इख्तियार दिया है वो भी ऐलान फरमाया है। अब वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया, सिर्फ एक एक लफ्ज़ में इशारा करके आगे बढ़ूँगा, तफसील बाद में इंशाअल्लाह। क्या आसमान तक उठते हुए शोलों को, जिसको भड़काने के लिए पूरी सियासी मिशनरी और पूरी हुकूमत काम कर रही हो, किसी एक फ़र्द को जलाने के लिए बोलो गुलजार बना देना मुअज्जज़ा नहीं है? आदर्श नमरूदी को गुलिस्तान बना देना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए क्या मुअज्जज़ा नहीं है? और क्या इसका तज़किरा क़ुरान में नहीं है? या नारो कोनी बर्दन व सलाम अला इब्राहीम, क्या ये जिक्र कुरान में नहीं है? क्या जनाब मूसा अला नबीना व अलैहि सलातु व सलाम के लिए दरिया का रास्ता देना और फिरौन का दरिया में डूब कर हलाक हो जाना, क्या ये कुरान मजीद में नहीं है? और क्या ये मुअज्जज़ा नहीं है? और क्या शक्कुल कमर का तस्किरा कुरान मजीद में नहीं है? इक्तरबत अस्साअत व इंशक्कल कमर, ज़ाहिर आयात को हर जगह, तो ज़वाहिर पर ज़ोर है हर जगह, जब कुरान मजीद के जो अल्फाज हैं बस उसी पर गौर फरमाइए, डायरेक्ट तर्जमा कीजिए, तावील की कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन यहाँ क्यों नहीं नज़र आता कि कुरान कह रहा है क़यामत आ गई थी, चाँद दो टुकड़े हो गया था? ये इक्तरबत अस्साअत व इंशक्कल कमर, इक्तरबत करीब आ गई थी, यानी करीब आ जाएगी तो चांद दो टुकड़े हो जाएगा, नहीं क़यामत करीब आ गई थी। और क्यों कहा क़यामत करीब आ गई थी? इस मौजज़े पर होने वाले तमाम एतराज़ात का जवाब भी यहीं पर है। एक साहब ने बड़ी संजीदगी से कहा, मौलाना ये आप शक्कुल कमर के मौजज़े पे यकीन रखते हैं? मैंने कहा बिल्कुल। कहा आप समझते हैं यानी क्या? मैंने कहा क्या? कहा इस कायनात की जो ज्योमेट्री है वो इतनी मजबूत है कि एक ज़रा सा इधर से उधर हो तो सिर्फ वही चीज़ इधर से उधर नहीं होगी, पूरी कायनात तबाह हो जाएगी, क़यामत आ जाएगी, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, फिर भी आप समझते हैं कि चांद दो टुकड़े हुआ? मैंने कहा जी हाँ, पूरी आयत पढ़िए, वही जवाब आपका मौजूद है। आप कह रहे ना क़यामत आ जाएगी, यही खुदा ने कहा क़यामत आ गई थी। इक्तरबत अस्साअ, क़यामत नज़दीक आ गई थी, चांद दो टुकड़े हो गया था, जो आप फरमा रहे हैं वो वहीं मौजूद है, परवरदिगार खुद ऐलान फरमा रहा है। लेकिन क़यामत का आना और क़यामत का रोकना, उसने ये विलायत जिसको दी थी उसका नाम मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला था। क़यामत दस्त खुदा में, कब आएगी क़यामत इसका इल्म खुदा को है, क़यामत लाना उसके अख्तियार में। उसके बाद अगर किसी को विलायत हासिल होगी तो उसी को हासिल होगी जिसका नाम मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। बस गुफ्तगू को रोक रहा हूँ एक फकरा कहकर।
गुफ्तगू आएंगी राज हाय कुदरत की और फिर तह दर तह राज हाय कुदरत और मौजज़ात के अकसाम। लेकिन एक जुमला कहूँ, आपकी ज़हानतों पर भरोसा करते हैं। मादी चीज़ें जो बेजान चीज़ें, इन्हें तब्दील कर देना किसी भी क़ुव्वत से बहुत आसान है। तांबे को सोना बनाना खुदा की कसम बहुत आसान है। पत्थर को हीरा बनाना बहुत आसान है। बंजर जमीन को गुलो गुलजार बना देना बहुत आसान है। बेजान चीज़ें, बेरूह चीज़ें, बेनफ्स चीज़ें जो हैं, इनको तब्दील कर देना आसान है। अगर इसमें कोई तब्दीली आती है तो छोटा मौजज़ा है। लेकिन जो नफ्स रखता हो, रूह रखता हो, इरादा रखता हो, इत्तिला रखता हो, इल्म रखता हो, इख्तियार रखता हो, उसको बदल देना बहुत बड़ा मौजज़ा है। ये मौजज़ा हमने बार बार देखा है हुसैन इब्न अली के ज़रिए। मक्के से करबला की तरफ तशरीफ ला रहे हैं, एक शख्स है जिसका नाम है ज़ुहैर इब्न क़ैन, ये भी हज करके वापस आ रहा है। और ये बज़ाहिर आका का, बज़ाहिर आका के मोहब्बत करने वालों में, हल्का इरादत में जो लोग हैं उनमें से नहीं है। यानी साफ साफ अर्ज़ करूँ, ये शियान अली में से नहीं है। तारीख़ में उसका तारुफ कराया गया है कि वो शियान उस्मान में से थे, हज़रत अली के मुखालिफीन में शुमार होता था। लेकिन शख्सियत बहुत ही वजीह थी उनकी, समाजी एतबार से बड़ी शख्सियत के मालिक थे, मशहूर मारूफ, शजात सखावत में मारूफ थे और मामला फहमी में मारूफ थे, दानिशमंदों में शुमार होता था, उस वक्त के दानिश्वरों में, इंटेलेक्चुअल्स में शुमार होता था। उन्होंने एहतियात ये बरती कि जहाँ आका हुसैन अपना खैमा लगाते थे उससे दूर खैमा लगाते थे, या एक मंजिल पहले, दो मंजिल पहले। एक कोई ऐसी मंजिल आ गई, अब वक्त नहीं है तो तफसीलात नहीं अर्ज़ कर रहा हूँ, कि जहाँ पर आका हुसैन के खैमे के बराबर खैमा लगाना पड़ा। आका भी इसी वक्त के इंतज़ार में थे। आका को इल्म था, आका तो खुद हक सुभानहु व तआला ने उन्हें असरार कुदरत, राज़हाए कुदरत से का इल्म अता किया था। आका ने फौरन अपनी तरफ से एक पैगंबर भेजा, जाओ कहो हुसैन इब्न अली मिलना चाहते हैं, बुला रहे हैं। बस चेहरे का रंग बदल गया। कहते हैं कि उसकी जौजा ने कहा, ये कौन था कासिद? कहा, मैं जिस चीज़ से परहेज़ कर रहा था, बचना चाहता था, बस वही हो गया। कहा, क्या हुआ? कहा, ये कासिद आया था हुसैन इब्न अली की तरफ से और कहा कि आका ने बुलाया, हुसैन इब्न अली ने बुलाया है और वो मुझसे मिलना चाहते हैं। कहा, फिर क्या इरादा है तेरा? मगर ये मुमकिन है कि फातिमा का बेटा बुलाए और तुम ना जाओ? मैं हाथ जोड़ के एक बार दर्ज कराऊं, जहां तक मेरी आवाज जा रही है, जितने इंसान सुन रहे हैं मेरी बातें, ये नबी की आवाज नहीं है, ये किसी शिया की आवाज नहीं है। ज़ुहैर इब्न क़ैन की बीवी कह रही है अपने शौहर से, ये कैसे हो सकता है कि रसूल का नवासा तुम्हें बुलाए और न जाओ? ये आवाज आपके लिए भी दावत फिक्र है, ये आवाज आपके लिए भी दावत फिक्र है। हुसैन की सदाए हल मिन नासिरिन यंसुरुना भी गूंज रही है। और ये याद रखिए कि इस खातून मुकर्रमा की आवाज भी महफूज है फजा में। ये मुमकिन है फातिमा का बेटा बुलाए और तुम ना जाओ? ये मुमकिन है कि रसूल का नवासा बुलाए और तुम ना जाओ? जाओ, जरूर जाओ। ज़ुहैर ने फौरन आमादगी जाहिर की और हज़रत सैयदुल शुहदा से मिलने के लिए गए। पहले क्या थे? शियान उस्मान में से थे, जिसे आम इस्तिलाह में कह सकते हैं कि मुखालिफीन में शुमार होता था, मुखालिफ कैंप के आदमी थे।
लेकिन जब आका हुसैन से मिले हैं थोड़ी देर की गुफ्तगु के बाद, अब ये ख्वाब कुंदन हो चुकी थी, अब शख्सियत तब्दील हो गई थी। जब वापस आए हैं तो चेहरे पर अजब नूर था, आंखों में अजब रोशनी थी और दस्त बाजू में अजब आजम था। आते ही सबसे पहले अपनी उसी बीवी से जिससे मोहब्बत थी, इश्क था, कहा मैंने अब फैसला किया है कि तुम्हें तलाक दे दूँ। तो क्या कह रहे हो तुम? कहा अब मैंने फैसला किया है कि मैं आका हुसैन के साथ रहूँगा, अब मैं उनके साथ रहूँगा। देखिए ये कोई बात आका हुसैन से पोशीदा नहीं थी। आका हुसैन ने जुहैर से ये नहीं कहा कि मेरा साथ दो, चलो मैं हुकूमत कायम करूँगा, तुम्हें वज़ीर आज़म बना दूँगा, तुम्हें वज़ीर दफा बना दूँगा, नहीं, कुछ नहीं। आका हुसैन ने कहा कि तुम्हारा नाम महज़र शहादत में है, मैं बता रहा हूँ तुम मुझसे गुरेजा हो मगर तुम्हारी तीनत पाकीज़ा है, मैं मरने के लिए जा रहा हूँ खुदा की राह में, तुम आ जाओ मेरा साथ दो और शहादत पाओ। यही सबब था कि जाने के बाद उसने बीवी को तलाक दी। और मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि खुदा की कसम तारीख बशरियत में शायद ये वाहिद तलाक है। उमूमन तलाक़ें नफ़रतों के नतीजे में होती हैं, मुखालिफतों के नतीजे में होती हैं, लेकिन ये वाहिद तलाक है जहाँ मोहब्बत और एहतराम के नतीजे में हो रही है। बीवी ने कहा फिर मुझे तलाक क्यों दे रहे हो? कहा मैं आका हुसैन के साथ रोज़े आशूरा ज़बह हो जाऊँगा, उसके बाद हुसैन के घराने वाले असीर हो जाएंगे, क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ इसलिए मैं नहीं चाहता कि तुम दुश्मनों की असीर हो जाओ, तुम्हारे बाजुओं में भी रसन बंद है। अजरुकुम अलल्लाह, अजरुकुम अलल्लाह, अजरुकुम अलल्लाह। लेकिन एक से बढ़कर एक था आका हुसैन का हल्का बगोश होने वाला, एक से बढ़कर एक था। और जुहैर ने तलाक दी ज़रूर, आका हुसैन के साथ अपना खेमा जम कर लिया, उनके साथ साथ करबला पहुँचे। अब यहाँ से दो रिवायतें हैं, एक रिवायत तो यह है कि उसने कहा ठीक है तुम आका हुसैन के साथ जाओ तो मैं भी तुमसे पीछे नहीं रहूँगी, मैं भी आका हुसैन की ख्वातीन की कनीज बनकर रहूँगी। और वो साथ साथ रही करबला तक, लेकिन आम तौर पर दूसरे मुअर्रिखीन ने ये लिखा है कि वो कूफे आ गई, लेकिन बेताल्लुक न रही। ज़ाहरी तौर पर तलाक हो चुकी थी, बेताल्लुक न रही। रोज़ आशूरा उसने अपने एक ग़ुलाम को भेजा, और चूँकि मालूम था, इल्म था, कह चुके थे जुहैर कि मैं रोज़े आशूरा आका हुसैन के साथ शहीद हो जाऊंगा, इसलिए उसने एक कफन दे के भेजा कि जाओ अपने आका को कफन देकर दफन कर देना। बस इसी फकरे पे आज ताकत नहीं है तफसीलात अर्ज करने की, मजलिस तमाम कर रहा हूँ। रोज़े आशूरा आका हुसैन ने, उनके असहाब ने, उनके अंसार ने, अहले बैत ने भरपूर जिहाद किया अल्लाह की राह में। आका हुसैन ने तमाम कुर्बानियाँ पेश की। ज़ोहर आशूर तक जुहैर भी साथ साथ थे। ज़ोहर आशूर के बाद जो अहम शहादतें हैं उनमें जुहैर की शहादत है। भरपूर जंग की जुहैर ने, भरपूर जंग की, लेकिन बिल आखिर जुहैर को दुश्मनों ने अपने हल्के में ले लिया और हर तरफ से तीर बारानी शुरू हुई। नैज़ों से छेद डाला गया इस जरी का बदन, तलवारों से गोया के टुकड़े टुकड़े कर दिया गया इस जरी का बदन। जब वो ग़ुलाम आया उसने तलाश करना शुरू की, जुहैर को पहचान लिया, मगर ये ग़ुलाम भी किसका था? जुहैर का था। भेजा हुआ भी किसका था? एक मोमिना का था। वो कफन उसने जुहैर को पहनाया नहीं, वापस गया। बीबी ने पूछा, खातून ने, क्या आपने आका को दफन कर दिया? कहा मुझे गैरत आई,
मुझे शर्म आई, फातिमा का बेटा हुसैन बेकफन रह जाए और मैं अपने आका जुहैर को कफन पहना दूं। आप दूसरा कफन भी इनायत फरमाए ताकि मैं हुसैन को भी कफन, और उसके बाद इसने अपनी जान हुसैन पे कुर्बान की है उसको। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रिज़ान बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिही। परवरदिगार हमें उलूम कुरान और मारिफ अहले बैत से आशना फरमा। परवरदिगार हमारे जवानों को साइंस और टेक्नोलॉजी की के मैदान में तमाम दुनिया से आगे बढ़ने की तौफीक करामत फरमा। परवरदिगार हमारे जवानों को दीन की कुव्वत और हमीयत के साथ दुनिया के ऊपर कुदरत हासिल करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार हमारी मिल्लत इस्लामिया को मिल्लत कुरान बना दे। परवरदिगार कुरान इस्लाम और मकाम ख़त्म नबूवत और विलायत अहले बैत और शहादत सरकार सैयद शहदा के फैज़ान को पूरी इंसानियत के लिए आम कर दे। परवरदिगार कुरे अर्जी से तमाम बीमारियों को, वबाओं को, बलाओं को, फितनों को, साजिशों को दूर फरमा। परवरदिगार इल्म आगही और ईमान की रोशनी को फैला दे। परवरदिगार अपने वली आखिर को इसने ज़ुहूर अता फरमा और उनके हाथों से अपनी रहमत और राफत और अदालत का परचम। मातम हुसैन या हुसैन का मुसाफिर देखा, हमने डूबा हुआ कर
Oh,
Ya Hussein, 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 Ya Hussein,
ऐसी बिछड़ी